नमस्कार। आजकल बारिशों का मौसम है। बारिश जब होती है तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन साथ में अपने ह्यूमिडिटी भी लेके आती है। इस मौसम में सबसे ज्यादा कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम होती है, वायरल फीवर की प्रॉब्लम होती है लोगों को, और वो इस तकलीफ को झेलते हैं। देखिए, अगर आपको अपनी इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी अगर आपको इंप्रूव करनी है, अच्छी करनी है नेचुरल तरीके से, तो आप नीचे दिए गए नंबर पे संपर्क करें।